नमस्कार दोस्तों, जनता की थड़ी में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी हमारा देश कभी भी कोरोना संक्रमण की थर्ड स्टेज में एंटर कर सकता है और इससे बचने के लिए भारत सरकार, राज्य सरकार और कई संस्थान मिलकर हर मुमकिन प्रयास कर रहे हैं। साथ ही सब लोग अपने घरों में रहकर अपना बहुत बड़ा योगदान दे रहे हैं। लेकिन इससे हमें घबराना भी नहीं है। यदि आपको बार बार चिंता हो रही है कि कहीं आपको कोरोना हो गया है कि नहीं, तो आप कई ऑनलाइन टूल्स जैसे भारत सरकार का कोरोना कवच, जियो टूल्स फॉर कोविड-19 और अपोलो 24/7 यूज कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, भारत सरकार के कोरोना कवच के अलावा रिलायंस जियो और भारती एयरटेल ने भी टूल लॉन्च किए हैं, जिससे कोविड-19 की जांच आप खुद घर बैठे कर सकते हो। दोस्तों, कोरोना कवच के बारे में हम पहले ही वीडियो बना चुके हैं, जिसे आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इस वीडियो में हम जियो और एयरटेल के टूल्स के बारे में जानकारी देंगे। ये टूल्स यूजर्स से उसकी हेल्थ और हाल ही में ट्रैवल की गई हिस्ट्री के बारे में सवाल करते हैं। इससे ये जानने की कोशिश होती है कि उस यूजर को कोरोना का खतरा है या नहीं। अभी हम एक एक करके दोनों ऐप्स के बारे में बात करेंगे। रिलायंस जियो का टूल माई जियो ऐप पर उपलब्ध है। इसके अलावा जियो ने कोविड-19 टूल के लिए एक वेबसाइट भी लॉन्च की है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये टूल यूजर से उसकी उम्र, उसकी हेल्थ और उसकी ट्रैवल हिस्ट्री से जुड़े कुछ सवाल पूछता है और यूजर द्वारा बताए गए जवाबों के आधार पर जियो टूल यूजर को बताता है कि उसे नोवल कोरोना वायरस से संक्रमित होने का कम, सामान्य या हाई रिस्क है। और किसी यूजर के द्वारा बताए गए रिस्क के आधार पर यह टूल लोगों से आगे स्टेप्स लेने का सुझाव भी देता है। इस टूल पर नेशनल और स्टेट हेल्पलाइन नंबर भी हैं। इसके अलावा हर राज्य में बने टेस्ट सेंटर, कोरोना वायरस से जुड़े आंकड़े और कोविड-19 महामारी को समझने के लिए FAQ सेक्शन का विकल्प भी है। बात करें एयरटेल टूल की, तो इसे अपोलो हॉस्पिटल के साथ मिलकर बनाया गया है। इस टूल को WHO और भारत स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के दिशा निर्देशों के मुताबिक ही बनाया गया है। अपोलो 24/7 भी यूजर से उसकी उम्र और कोरोना के लक्षणों से जुड़े कई सवाल पूछता है और यूजर द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक रिस्क का लेवल बताता है। इसके बाद रिस्क मीटर के नीचे आगे क्या करना चाहिए, इसका सुझाव भी देता है। ये टूल एयरटेल थैंक्स ऐप पर मौजूद है। दोस्तों, आपके पास जियो और एयरटेल दोनों में से कोई भी सिम कार्ड नहीं है तो घबराने की जरूरत नहीं है। आप जियो की वेबसाइट पर जाकर जांच कर सकते हैं, जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों, सबसे ज़रूरी बात है कि कोरोना के संक्रमण का पता करने का ये बेसिक तरीका मात्र है। अगर आपको लग रहा है कि कोरोना से आपका संक्रमण हो चुका है और आपको लक्षण भी दिख रहे हैं, तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास या पास के अस्पताल में जाना चाहिए। दोस्तों, इससे पहले भी हमारे देश ने कई महामारियों से निजात पाई है, उसी तरह हम इसी से भी निजात पा लेंगे। बस आपको सरकार द्वारा समय समय पर दी गई जानकारी का ध्यान रखना है और घर पर रहकर सरकार की मदद करनी है। हम आने वाले समय में WHO, भारत सरकार और ऐसी संस्थाएं जो कोरोना को हराने के लिए दिन रात एक कर रही हैं, उनसे संबंधित वीडियो लेके आते रहेंगे, ताकि हम भी इस मुहिम में अपना योगदान दे सकें। आपसे भी अनुरोध है कि आप घरों में रहें और साथ ही हमारे चैनल और वीडियो को शेयर करें, ताकि हमारी टीम को भी मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे वो और भी अच्छी जानकारी वाली वीडियो बनाते रहें। जय हिंद।